आज मैं आपके लिए खांसी का एक रामबाण नुस्खा लेके आई हूँ और ये किसी भी तरह की खांसी हो, सीज़नल हो, अस्थमैटिकल हो, उसमें बहुत ही अचूक उपाय है। तो यहाँ पे मैंने लिया है पीपली, यानी इसे हम लॉन्ग पेपर भी बोलते हैं। इसे आपको डायरेक्ट गैस पे रोस्ट नहीं करना है, किसी पैन या तवे पे रोस्ट करें। जब वो थोड़ा ब्लैक हो जाएगा तो इसे अच्छे से पीस के पाउडर बना लें और इसमें हम शहद मिला के 1 चम्मच रात को सोते समय भी ले सकते हैं। ज़्यादा खांसी है तो दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। ये थोड़ा स्पाइसी होती है, तो आप इसमें अगर बच्चों को दे रहे हैं तो शहद की क्वांटिटी बढ़ा दें और इसे खाने के बाद 20 मिनट तक पानी बिल्कुल नहीं पीना है। खांसी में बहुत जल्दी अच्छा रिजल्ट देती है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो पेज को फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।